अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक है। एक न्यू वीडियो के साथ आपके सामने फिर से एनिमल मेडिसिन इंफॉर्मेशंस हाजिर है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं परिंदों के लिए कुछ फ़ायदे वाली चीज़। जो परिंदे बीमार हो जाते हैं उसके लिए हम पाउडर लेके आए हैं। उस परिंदों को खिलाएं तो इंशाल्लाह वो सेहतयाब हो जाएंगे। जो भी बीमारी है उनमें, जो भी बैक्टीरिया है उनमें, आजकल जो मौसम चल रही है ये बहुत ख़राब मौसम चल रही है। इसमें इंसान भी बीमार होते हैं और ज़्यादातर जो परिंदे होते हैं, जो पंछी होते हैं, वो बीमार बहुत ज़्यादा होते हैं। बाहर ज़्यादा घूमते हैं, बाहर ज़्यादा बैठते हैं, इसलिए हम उनके लिए लेके आए हैं एक ये की चीज़ जिस आपने कभी नहीं देखी होगी। पोलीबर्ड, इसका नाम है पोलीबर्ड। ये यूनिक एंटीबायोटिक फॉर पार्टिच एंड पिजन इनकी है। ये 30 ग्राम में है। ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। ये हर परिंदे को दिया जाता है, कबूतर को, मुर्गी को और चकोर को, तितर को, जो भी परिंदा है, और मोर को, और उसके अलावा जो भी परिंदे हैं अल्लाह की कुदरत से जो बने हुए हैं, तो हर उस परिंदे को दिया जाता है। जो भी उसमें बीमारी है, जो भी बैक्टीरिया उसमें होते हैं, जो ज़ुकाम, बुखार वगैरह एनीथिंग, तो ये उनको खिलाएं, उनको पिलाएं तो इंशाअल्लाह वो सेहतयाब हो जाएंगे और आस्ते आस्ते उनकी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। इसका नाम है पोलीबर्ड। ये 30 ग्राम में है। यूनिक एंटीबायोटिक है। ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। इनकी पोलीबर्ड की ये 30 ग्राम में आपकी उर्दू में बताते हैं। एक इंतहाई मौसन वैसी अमल और रियायत का मरकब है जो कि तोता, कबूतर, मोर, तितर, मुर्गी, चोर, चकोर और आम फनी परिंदे में हर किस्म की बैक्टीरिया और वायरल बीमारी के खिलाफ हिफाजत और मौसम इलाज मुहैया करता है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, बदहज़ीम, दस्त और रानी खेत के खिलाफ क़ुव्वत बदामकलत पैदा करता है। तरकीब इस्तेमाल: अंदरूनी की ज़रियन और चूज़न की ब्रीडिंग। 5 ग्राम 1 लीटर पानी में मिलाकर 1 हफ्ता मुसलसल दें। इंतहाई बीमारी की हालत में 10 ग्राम या 2 चाय के चम्मच 2 लीटर पानी में मिलाकर 1 हफ्ता मुसलसल चलाएं या दें। इंडक्शन आपको इसकी पढ़ाते हैं। फॉर कंप्लीट ट्रीटमेंट अगेंस्ट ब्रीड प्रॉब्लम इज partridge and pigeons, polybird is a very effective medicine in birds against temperature, flu, खांसी and other viral infections. Composition: एसिड फास्फोरस 200 ग्राम इसमें मिले हुए हैं, बेलाडोनिन 200, कैल्शियम फास्फोरस 200, गैलेसियम 200, लेक्स 200, विट्रम एल्ब 200। इसमें चीज़ें मिली हुई हैं। ये कंपोजिशन से इसमें क्या क्या मिली हुई हैं। एसिड फास्फोरस 200 mg मिली हुई हैं, बेलाडोनिन 200, कैल्शियम फास्फोरस 200, गैलेशियम 200, लेक्स 200, वेराट्रम एल्ब 200 इसमें मिली हुई हैं। ये वेट केयर होमो फार्मा की है। ये 8 किलोमीटर दूरी पर सरगोदा रोड फैसलाबाद में ये कंपनी ज़ेर आमद है। इसका बेज नंबर है PB000009। मैन्युफैक्चर डेट है अक्टूबर 2019। एक्सपायर डेट है सितंबर 2022। इसकी MRP है 70 रुपीज़। ये आपको होलसेल में मिल जाएगी 50 रुपीज़, 40 रुपये में आप तक मिल जाएगी। तो ये एक इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है जो आप अपने परिंदों को, जो आजकल लोग शौक़ रखते हैं परिंदों का, मुर्गी का रखते हैं, हर किस्म का रखते हैं, जो भी जिसको पसंद है, ये उनको जो बीमार हैं उनको खिलाएं, उनको पिलाएं। 1 हफ्ता चलाना है तो इंशाल्लाह उनकी जो बीमारी है, नज़ला, ज़ुकाम, आजकल जो भी मौसम चल रही है, बारिश की मौसम चल रही है, ठंड भी है, गर्मी भी है, इसमें ज़्यादातर ज़ुकाम, खांसी, बुखार हो जाता है आमतौर पर।
तो ये उनको खिलाएं जो बीमार बुखार, जिनको बुखार और ज़ुकाम और खांसी है, तो इंशाल्लाह वो सेहतियाब हो जाएंगे। ये मुसलसल 1 हफ़्ता चलाना है। जो बड़े हैं साल, उसको 5 ग्राम 1 लीटर पानी का हो, 1 लीटर पानी का हो, उसमें 5 ग्राम उसमें मिला दें और छोड़ दें, वो पिएँ। 1 हफ़्ता मुसलसल चलाएं, उनको दें, तो इंशाअल्लाह वो सेहतियाब हो जाएंगे। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनके ग्राम कम करें, 3 ग्राम दें, 2 ग्राम दें, तो उनके मुसलसल 1 हफ़्ता चलाएं, तो इंशाअल्लाह वो सेहतियाब हो जाएंगे। अगर कोई और परिंदे हैं साइज़ के बड़े हैं, उम्र के बड़े हैं, तो आप उनको 5 ग्राम दें। जहाँ 10 उन बीमारी की हालत बहुत ज़्यादा है, इंतहाई ज़्यादा है, तो आप उसको 10 ग्राम भी दे सकते हैं। साल परिंदे हैं, कबूतर हैं, मुर्गियाँ हैं, उनकी ज़्यादा हालत ख़राब है, तो आप उसको 10 ग्राम दे सकते हैं। 2 चाय के चम्मच पानी में मिलाकर, 2 लीटर पानी में मिलाकर अब उनको मुसलसल 1 हफ़्ता चलाएं, तो इंशाल्लाह वो सेहतियाब हो जाएंगे। अगर कम बीमार हैं तो आप उनको 5 ग्राम दें पानी में मिलाकर, वो सेहतियाब हो जाएंगे। उनका ज़ुकाम, उसकी खांसी, बुखार, बदहज़मी, दस्त, जो भी उसकी जो भी उसकी और बीमारियाँ हैं, बैक्टीरिया हैं जो उन पे लगी हुई हैं, उनकी बीमारी बने हुए हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह की करम से वो सेहतियाब हो जाएंगे। ये उनको दें, इंशाअल्लाह आपके परिंदे जो आपके पसंदी परिंदे हैं, आपके सेहतियाब हो जाएगा। इसका नाम है पॉली बर्ड। ये 30 ग्राम में आपको मिल जाएगा। ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। ये वेटकॉन होमो फार्मा की है, आप देख सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। खुदा हाफिज़।